क्या धरती पे खून की वाटरफॉल हो रही है? क्या हमारी अर्थ खत्म होने वाली है? आपने ऐसी फैली हुई न्यूज़ सोशल मीडिया पे देखी ही होंगी, पर मैं आपको बताती हूँ ये एक्चुअली क्या है। एंटार्क्टिका के अंदर एक ऐसी वाटरफॉल है जिसके अंदर बहुत सारा सॉल्ट और आयरन है, जो हवा के कांटेक्ट में आने के बाद आयरन ऑक्साइड बना लेता है, जो उसे देता है रेड कलर। बट जो सोशल मीडिया पे आप ब्लड रेड कलर देख रहे हो, वो एक्चुअली ब्लड रेड नहीं होता, वो अराउंड ब्राउनिश रेड होता है, विच इज इट्स ओरिजिनल कलर। तो ऐसे डरने की जरूरत नहीं है यार, अभी तो इस धरती पे और जीना है। और पता है सबसे बड़ी बात क्या है? वो वाटरफॉल जमती भी नहीं है, क्योंकि उसमें इतना नमक है आपके ओशन के वाटर से 3 टाइम ज्यादा। देख लो, घूमने जाना है तो, वरना मुझे बता देना।